ये बंदा एक टायर लेता है और उसमें कुछ कांच की बोतलों को रखकर उनमें अच्छे से सीमेंट भर लेता है और वहीं एक तरफ सीमेंट को थैलियों में भरकर उन्हें सुखा लेता है, जिसके बाद कुछ प्लास्टिक के कटे हुए डब्बे लेता है और उनमें कुछ इस प्रकार से सीमेंट भर लेता है। ये लगभग पूरा ही हो गया है, पर आगे देखने से पहले यकीन मानो एक बाप की दौलत ही नहीं, उसका साया ही आपके लिए काफी है। तो आज उस बेचारे बाप के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना, और जिसके दिल के अंदर पत्थर है वो कृपया वीडियो से दूर रहे। साथ अपने प्यारे पापा के लिए ये वाला इमोजी जरूर सेंड कर देना। जब ये बन के तैयार हो जाती है तो इतनी जबरदस्त टायर वाली टेबल बन जाती है।